बदलते मौसम के साथ क्या आपको भी सर्दी जुकाम ने घेर लिया है? क्या आप भी बंद नाक, सिर दर्द और गले में खरखराहट से परेशान हो चुके हैं? सर्दी जुकाम होने पर बस एक ही सोच बार बार दिमाग में आती है कि इसे जल्दी से जल्दी ठीक कैसे करें। तो परेशान मत होइए, क्योंकि आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसा उपाय जिससे आपकी सर्दी में आपको राहत तो मिलेगी ही, साथ ही साथ आपकी रिकवरी भी तेज हो जाएगी। आइए इस वीडियो में बताते हैं कि सर्दी जुकाम के दौरान आपको कौन सा सूप पीना चाहिए और क्यों। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो ऐसे में आप चिकन सूप पी सकते हैं। ये शरीर को गर्म करेगा और साइनस की ब्लॉकेज को भी कम करेगा। लेकिन अगर आप वेजिटेरियन हैं तो वेजिटेबल सूप जिसमें गाजर, शिमला मिर्च, प्याज, लहसुन और अदरक हो, ये एंटीऑक्सीडेंट्स होगा और विटामिन से भरपूर होता है और ये आपकी बॉडी की इम्यूनिटी को भी बढ़ाएगा। अदरक लहसुन वाला सूप। अदरक में हल्का एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीवायरल गुण होता है। लहसुन भी इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है और संक्रमण से लड़ने में मदद करता है। आप चाहें तो टमाटर या सब्जी वाला सूप भी पी सकते हैं। विटामिन सी और मिनरल्स शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं। हल्का और आसानी से पचने वाला ये सूप आपके पेट पर भारी भी नहीं पड़ता और आपके शरीर को ठीक भी कर रहा होता है। अब सवाल उठता है कि सही टाइम क्या है। देखिए, सुबह हल्का सूप पेट को गर्म और हल्का रखता है। दोपहर या शाम के समय अगर आप इसे पीते हैं तो शरीर को ये हाइड्रेट और न्यूट्रिएंट्स देता है। रात को सोने से पहले अगर आप इसे पीते हैं तो गले और नाक की ब्लॉकेज को ये कम करेगा। ऐसे में दिन में 2 से 3 बार गर्म सूप जरूर ले लें। आपको 1 से 2 घंटे में हल्का आराम मिलेगा। वहीं 2 से 3 दिन में शरीर को संक्रमण से लड़ने में मदद करेगा। तो वहीं 5 से 7 दिन में सर्दी सामान्य हो जाएगी और आपको पूरी तरह से ठीक महसूस होगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।